Hi, मैं विभोर, डे 13 of my challenge, and today I will talk about late start is better than no start. देखिए, अगर आप भी ये बात सोच रहे हैं ना कि अब लेट हो गया है, अब स्टार्ट करके क्या ही मिलेगा, तो एक बात याद रखिएगा कि लेट स्टार्ट करना गलत नहीं होता। गलत होता है स्टार्ट ही ना करना, चाहे स्लो हो चाहे लेट हो, बस स्टार्ट करो, क्योंकि सीखने का कोई एक्सपायरी डेट नहीं होता है। तो बस स्टार्ट टुडे टू रिग्रेट टुमारो। फॉलो विभोर स्पीक्स फॉर रियल टॉक एंड मोर।